कोकोनट मिल्क राइस बनाने के लिए रिफाइंड ऑयल लेंगे, तेजपत्ता डालेंगे, दालचीनी डालेंगे, काली और हरी इलायची डालेंगे, स्टार अनीस डालेंगे, 4 लौंग डालेंगे, 1 मिनट भून लेंगे। उसके बाद एक बड़े साइज का प्याज को स्लाइस में कट करके डालेंगे, ट्रांसपेरेंट होने तक भूनेंगे। उसके बाद मैंने इसमें काजू थोड़ा डाला है, इसमें रेड कर लेंगे हम इसे। उसके बाद मिक्स करके हम इसे भून लेंगे। चाहे काजू चाहे तो आप पहले भी रेड करके डाल सकते हैं। फिर अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे, हरी मिर्च डालेंगे स्लिट लगा करके। मैंने बीन्स डाला है, गाजर डाला है, आलू डाला, अपनी पसंद की और भी सब्जी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। हरी मटर मैंने डाला, नमक स्वाद अनुसार डालेंगे। यहाँ 1 से 2 मिनट भून लेंगे। उसके बाद मैंने 1.5 ग्लास चावल को, बासमती चावल को पानी में आधा घंटा डाल के छोड़ दिया था, पानी से अलग करेंगे। उसके बाद 1-2 मिनट भून लेंगे, कुकर में ट्रांसफर करेंगे। 3 ग्लास हम दूध डालेंगे, हीट में हम 1 सीटी आने देंगे और सर्व करेंगे।